मित्रों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे 5 एसी बाइक्स के बारे में जिनके सेक्सी लुक्स लड़कियों का दिल चुरा चुरा जाएं और तो और ये बाइक्स अपने बजट में भी आ जाएं। पर प्रॉमिस करो कि जैसे आपकी फेवरेट बाइक आएगी तो वीडियो को लाइक जरूर करोगे। खैर, नंबर 5 पर है KTM की 125 ड्यूक एंड इसका एक्स शोरूम प्राइस है 1.78 लाख रुपीज। नंबर 4 R15 वर्जन 4 एक्स शोरूम प्राइस सिर्फ 1.8 लाख रुपीज। तो भाई लोग तीसरे नंबर पर है निंजा 300 3.4 लाख रुपीज। भाई मैं मानता हूँ कि इसका प्राइस थोड़ा ज्यादा है, पर इसे देखते ही लड़कियां पर फ्लैट हो जाएंगी, ये मेरा वादा है। नंबर 2 पर है सबके दिलों पर राज करने वाली MT15 वर्जन 2 एक्स शोरूम प्राइस है सिर्फ 1.65 लाख रुपीज। नंबर 1 पर है मिस्टर परफेक्ट, बोले तो RS 200 आपको पड़ेगी 1.71